तो गाइज हम इसका ओवरव्यू दिखा देता हूँ आपको। जैसा मैंने आपको बोला था कि चैनल पे बने रहिएगा, तो आज वो दिन आ गए हैं, तो मैं आपको दिखा रहा हूँ पूरा एक ओवरव्यू। चलिए, तो जैसे आप देख रहे हैं बिल्कुल XPS 30 का जो लुक है इसमें वैसी है। आप इधर की साइड देख रहे हैं, ये नो कट ऑफ, रेजोनेंस, अटैक, रिलीज, और ये फेडर दिए हुए हैं जो कि माइक के है, और लोअर अपर पार्ट्स, और ये यहाँ पे मास्टर वॉल्यूम है। स्क्रीन दिखा दो आप, जैसे देख रहे हैं स्क्रीन का, ये देखिए बहुत ही अच्छी स्क्रीन है, मतलब बड़ा हो गया स्क्रीन साइज। और सबसे अच्छी बात है, आप देखिए इसका इंटरफेस कितना अच्छा लग रहा है, क्लीन एकदम। और ये यहाँ से आपके सारे ये दिए हुए हैं जिसमें सारी टोन्स दी हुई है, पियानो, कीबोर्ड, स्ट्रिंग, और ये आप देख रहे हो अदर, लैटिन अमेरिका, एशिया, इधर से आप बिल्कुल एक एक उसमें कर सकते हैं। और इधर चलते हैं, इधर आप देख रहे हैं फ्रेज पैड का सेक्शन है, ये वाला, ये देख रहे हैं, ये देखिए। और कीज मैं आपको दिखाता हूँ, कीज देखिए बहुत ही अच्छी कीज है यार, जो रोलैंड O6 में है, जो O सीरीज है रोलैंड की, वो देखिए आप, कीज देखिए। आप सबसे ये देखिए कीज बहुत ही अच्छी है, बहुत ही अच्छी कीज है, XPS 30 से काफी इम्प्रूव्ड है। तो ये कीज देखिए कितनी अच्छी है, कमाल की कीज है, नाइस। इसका बैक पैनल दिखा देते हैं आपको। तो जैसे आप देख रहे हैं बैक पैनल, तो यहाँ पे आपको देख रहे हैं, ये है इसका अडेप्टर का, ये पावर का, ये कंप्यूटर 5 वोल्ट और मेमोरी एग्जिट डिवाइस के लिए दिया हुआ है। यहाँ पे पैडल्स का दिया हुआ है, पैडल्स का कंट्रोल है यहाँ पे। ये मिडी के दिए गए हैं, ये वाले, ये 2 मिडी के हैं। और ये माइक के लिए देखिए गेन दे रखा है, जैसे CTX 9000 में सेपरेटली आप वॉल्यूम जो गेन है वो बढ़ा सकते हैं। और ये XLR दिया हुआ है इसमें, ये XLR का है। और ये आपका दिया हुआ है फ़ोन है जिससे हेडफोन कनेक्ट है। और ये आउटपुट दे रखा है राइट और लेफ्ट। और ये है, ये पूरा का पूरा इसका आपका बैक पैनल है। तो जैसे आप इसमें देख रहे होंगे, देखिए हारमोनियम, ये देखिए, तो बहुत ही बढ़िया यार, आपको लग रहा होगा। तो जैसे गाइस ये आपको मैंने पूरा ओवरव्यू बता दिया, आई होप आपको अच्छा लगा होगा। और भी बाकी चीजें मैं अप टू डेट आपको करता रहूंगा।